गाइस, बाबा अपनी बाइक, अपनी बुल्ट क्या दहाड़ती है भाई। और 1 मंथ के बाद मैं चला रहा हूँ ऐसे। सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और भैया इनफील्ड आ गई अपने पास। कोलकाता में जब था भाई वहाँ पे अपनी आरएस लेके गया हुआ हूँ, तो भाई आरएस तो वहाँ पे बहुत समझ जाओ खतरनाक वाली चलाते हैं हम लोग। आरएस और एक आरसी और एक एनएस। बाकी यहाँ पे तो अपने पास बुल्ट है, तो बुल्ट भगा रहे फिलहाल। और हमें एक वीडियो शूट करने जाना है। हमारा एक भाई का R15 है, वो मोस्ट प्रोबेबल आपको इस वीडियो पे पहले मिल गया होगा। वैसे तो बस फिर से प्योर साउंड करके डालेंगे, क्योंकि इसका आवाज़ सुनने में जो मज़ा आ रहा है भैया। और पटाखे भी फूट नहीं रहे, बैक फायर भी मार नहीं रही है, अभी मारेगी। थोड़ा थोड़ा मार रही है, इंजन गर्म नहीं हुआ है। शुरू हो गया। इंजन गर्म नहीं है भाई, पटाखा फूट नहीं रहा है। अरे बकरी, जानवर जब रोड पे आ जाते हैं, ऊपर से मॉडिफाइड एग्जॉस्ट लगा हुआ है हमारा, तुरंत अट्रैक्ट होता है भाई। इस मोमेंट पे गाड़ी धीरे ही कर लेना बेहतर है। यहाँ पे भागेंगे, स्ट्रेट रोड है, देखते हैं पटाखा फूटना चाहिए भाई। बहुत तेज धूल धक्का उड़ रही है यहाँ पे बस यार। पटाखों की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी कि नहीं दे रही होगी, समझ में नहीं आ रहा मेरे को, क्योंकि बहुत ज़्यादा हवा चल रहा है भाई, बहुत ज़्यादा। और हमें यहीं पर रुकना है आगे में, जहाँ पे हमें बुलाया गया है। अब देखना ये है कि भाई हमारे कहाँ हैं। भाई ने तो बोला था पहुँच रहे हैं, 11:30 का टाइम था। रुकते भैया यहीं छाँव में। और अपनी बुल्ट भाई, अपनी बुल्ट कैसी लग रही कमेंट सेक्शन में बताना। ऐसे चला के इतने दिनों के बाद तो बड़ा मज़ा आ रहा है। जैसा देखो भैया, नीचे लाइट्स हमने कवर करके रखे हुए हैं अभी तक। और एक ये प्लेट लगाया है भाई, थोड़ा सा ये होल ऊपर हो गया, ये होल नीचे होता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। हाँ लगा दिया भाई, क्योंकि वो जस्ट मैं फरहान के पास पहुँचा तो उसने बोला भाई ये लगा लो, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। बाकी लॉन्ग पंजाब। और एक और चीज़ मैंने पता किया है, इसमें प्रॉपर पटाखा इसलिए नहीं फूट रहा ना, क्योंकि यहाँ पे देखो एक फ़िल्टर बॉक्स प्रेजेंट है। ये वाला कैमरे पे दिख रहा है कि नहीं ये नहीं समझ में। हाँ ये वाला पार्ट, ये खुलवाने के बाद जिस हिसाब का पटाखा फूटेगा अपनी बाइक पे। देखो BS3 में ये वाला नहीं रहता है, पुराना वाला BS3 में। मेरे वाले BS4 में ये वाला बॉक्स दिया हुआ है। तो प्रॉपर अगर मेरे को पटाखा फोड़ना है तो ये वाली बॉक्स हटवानी पड़ेगी। और हटवाने के बाद पता नहीं क्या होगा, होता तो कुछ नहीं है। फरहान बोल रहा है प्रॉपर से कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो देखते हैं हम लोग। अभी तो नहीं यार, 1 हफ्ते के लिए आए हैं। जब वापस आ जाएंगे यहाँ पे
1-2 महीने के लिए कॉलेज अगर छुट्टी दिया तो भैया फिर हम लोग करेंगे उसको हटाने वगाने का कुछ प्लान। और बाकी पटाखा सिस्टम ऑन, मतलब कि बैक फायर सिस्टम ऑन करवा के किन्हें किन्हें माइलेज टेस्ट का वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में बताना, हम लोग माइलेज टेस्ट का वीडियो भी लाएंगे। और इस सिस्टम में माइलेज का टेस्ट नहीं है, इससे पहले माइलेज का टेस्ट किया हुआ है, तो उस वाले में कितना माइलेज गया था आप लोग देख लेना पुरानी वाली वीडियो में, आई बटन पे लिंक आ जाएगा। बाकी अभी तो करेंगे। और एलॉयज़ डलवाने हैं यार, बाइक में बहुत मॉडिफिकेशन करवाना है मेरे को, लेकिन वही है कि थोड़े से व्यूज़ कम है तो चलो सेव कर रहे हैं। तो चलो बाकी अब फ्रेंड का इंतज़ार करते हैं, उसके बाद फिर मिलते हैं। सो उस वाली R15 का वीडियो हो गया, भाई से भी मिल लिए, अभी अपन घर निकल रहे हैं हम लोग दोनों। और इतना हवा चल रहा है ना यार। बाकी अपनी बाइक में प्रॉपर पटाखा नहीं फूट रहा है, इस कारण आप लोगों को मैंने बता दिया, वो फिल्टर बॉक्स के कारण। वो बैक फायर वाला सिस्टम ऑन हो गया, लेकिन वही एक प्रॉपर पटाखा गोली चलने वाला ना फूट नहीं रहा। तो मैंने बोला कि भाई BS4 लेने के बाद भी पटाखा नहीं फूटेगा। जैसा देखो ये अपने फूट जाएगा लेकिन पटाखा नहीं फूटेगा। चलो भाई एक काम कर अफ्ताब, ऐसे तो कुदा रैंप बना हुआ है, कुदा दो भाई। पटाखा फूट जाता ना इसमें तो बड़ा मज़ा आता है यार, पूरी आग वाग सब निकलती। तो इसका लंबा चौड़ा काम करवाना पड़ेगा हमें अगर पटाखा फोड़ना है तो। अगर प्रॉपर मोटे मोटे आग निकलवाने हैं तो हमें भाई सी बैंड पाइप, पतले मुँह वाला लॉन्ग पंजाब या शॉर्ट पंजाब और फिल्टर बॉक्स हटवाना होगा, और भी 3-4 काम होंगे। एंड उसके बाद जो पटाखा फुटेगा। और आप लोग बताना आप लोगों को ये पटाखा सिस्टम और पटाखा क्यों नहीं फुट रहा, ये बैक फायर सिस्टम और पटाखा क्यों नहीं फुट रहा, अगर दोनों समझ में आया होगा तो। अगर आप लोग कमेंट करोगे तब भाई फिल्टर बॉक्स खुलवाते हैं, एंड खुलवाने के बाद फिर तबाही मचवाते हैं। बाकी अपने पे एक और एग्जॉस्ट रखा हुआ है, और वो जब बाइक मैंने लिया था ना उसके 1 महीने के बाद लिया था एग्जॉस्ट मैंने तो वो एग्जॉस्ट अभी तक रखा हुआ है, लगा नहीं है, तो वो भी लगवा लेंगे हम लोग आने वाले टाइम पे। अभी तो भाई अपनी बुलेट को ही चला ले रहे बहुत है, क्योंकि यार क्या बताएं, बड़ा मिस करते हैं भाई, अपनी बुलेट को बड़ा मिस करते हैं। चलो फिलहाल हम निकलते हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया भाई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग, नाइट हार्ट, राइट सेफ, स्टे सेफ, 100 के करवा दो यार प्लीज़। चलो बाय बाय।